कैसे हैं आप लोग दोस्तों। एक सैमसंग का टीवी आप देख सकते हो, इसमें प्रॉब्लम मैं जूम करके आपको प्रॉब्लम दिखाऊं तो शेडिंग सी बन रही है, पूरी लाइनिंग सी आ रही है, जंपिंग कर रही है पिक्चर सैमसंग की टीवी है और यहाँ तक देख सकते हो ये लाइनिंग सी बन रही है। मैं ऑन करके एक बार आपको दिखा दूँ तो मॉडल नंबर आप सैमसंग का देख सकते हो UA324300D है और अडाप्टर वाली टीवी है। मैंने अडाप्टर को यहाँ पे लगा दिया। अब हम इसको उठाते हैं तो अब ये टीवी ऑन हुई, देख सकते हो कितनी सारी लाइनिंग बन रही है और स्मार्ट टीवी लिख के आया है और आपको थोड़ा येलो टाइप की शेडिंग दिख रही होगी और टीवी थोड़ा सा ऑन हो रहा है। ऑन होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ तो आपको AP टाइप का भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ठीक है, बहुत सारी एब्नॉर्मल पिक्चर टाइप की बन रही है। तो अभी हम इसको ओपन कर लेते हैं बैक कवर और उसके बाद फॉल्ट देखते हैं। तो अगर आप फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो को लाइक करना और फॉलो कर लेना, और यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों और बेल आइकन को दबा देना, कमेंट में बताना कैसा है, वीडियो को लाइक भी कर देना। चलिए मैं इसको बैक कवर को ओपन कर लेता हूँ। तो मैं इसका बैक कवर को ओपन करता हूँ, उसके बाद आगे वीडियो देखेंगे हम कि इसमें क्या फॉल्ट है, क्या है, नहीं है, सब चीज़ चेक करेंगे। तो बैक कवर को हम ओपन कर लेते हैं यहाँ से। तो दोस्तों इसमें सैमसंग की डिस्प्ले लगी हुई है, यही इसमें कन्वर्टर लगा के सैमसंग लगा हुआ है। तो देख सकते हो मैंने इसको ओपन कर दिया है। इसमें लगा हुआ है एक कन्वर्टर जो कि यहाँ पे कनेक्टेड है और ये सैमसंग का डिस्प्ले है और इसमें पहले से ही इसके अंदर ट्रैक कट करके तब चिपकाया गया है और ये पैनल लगा हुआ है इसके अंदर। अब मैं देखता हूँ इसमें किस वजह से आया है, COG हो गई है या क्या प्रॉब्लम हो गई है। डबल साइड टेपिंग पे तो चिपकाया हुआ है दोस्तों। और इसमें एक और फॉल्ट आता है ज़्यादातर कि ये जो यहाँ पे एक कॉइल दिख रहा होगा, ये कॉइल, ये वाली कॉइल, ये भी कभी कभार प्रॉब्लम करती है। तो मैंने कॉइल को ओपन कर दिया है, ठीक है। और इसके बाद ये सैमसंग की थोड़ी सी कॉफ लूज है, इसमें देख सकते हो ये ऐसे FFC लगा के एक कन्वर्टर लगा के यूज़ किया गया है इसको। पहले कहीं रिपेयर हुआ होगा। इसमें यूज सैमसंग का डिस्प्ले किया गया है और अब हम इसको ऑन करके एक बार देख लेता हूँ। तो अभी भी तो डिस्प्ले में प्रॉब्लम सेम दिख रही है मुझे, शेडिंग अभी भी है दोस्तों। यहाँ AP अभी भी बन रहा है, बट देख सकते हो अभी भी AP बन रहा है, इसके अंदर शेडिंग यहाँ तक आ रही है, पूरी शेडिंग आ रही है, AP बन रही है। इसमें फॉल्ट क्या है यही मैं अब ढूंढना पड़ेगा। ये कन्वर्टर के साथ लगा हुआ है, मैं FFC एक बार चेक कर लूँ। FFC का तो फॉल्ट नहीं हो सकता है ये, तब भी मैं चेक कर लेता हूँ क्योंकि ये इसमें लगा हुआ है। और जो ट्रैक है, जो CKV लाइन होती है, जो ट्रैक होती है, इसके अंदर पहले से ही ट्रैक को क्या नाम है कट कर दिया गया है। ये देखिए तो यहाँ से ट्रैक कट है, ये वाली ट्रैक आपको यहाँ दिख रहा होगा। ये ट्रैक पहले से ही कट किया हुआ है, ये इतना ट्रैक को कट किया हुआ है, ये ट्रैक दिख रहा होगा। ये ट्रैक यहाँ से कट पहले से ही हो रखा है, तो इस साइड से हम कट कर नहीं सकते हैं CKV। तो इसमें क्या PCB फॉल्ट हो गया होगा या इसमें कॉफ ख़राब हो गई होगी, तो ये जांच करना पड़ेगा, हमें चेक करना पड़ेगा कि PCB ख़राब है या कोई रेजिस्टेंस फेलियर है, तो ये चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसा फॉल्ट आता है तो ट्रैक तो अब मैं तो सोचा था कि आपको वीडियो में पूरा समझाऊं, बट इसको खोलने का लाइव वीडियो में यही होता है दोस्तों, पहले ही खोलने के बाद इसमें दिक्कत दिख रही है मुझे। अभी भी सेम देख सकते हो पूरा AP टाइप का पिक्चर बन रहा है, एबनॉर्मल टाइप का। मैंने वहाँ पे टच किया तो ऐसा आ रहा है दिक्कत, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ इसको ठीक करने की करूँगा। दोस्तों इसका ट्रैक जो CKV लाइन थी यहाँ से कट कर दी गई थी पहले, और इसके अंदर अब हम क्या करेंगे, इसका PCB को बॉन्डिंग पे ले जाकर चेंज करेंगे और उसके बाद इस साइड से ट्रैक कट करके हम देखेंगे, इस साइड की ज्वाइंट करेंगे, इस साइड की कट करेंगे। कहीं हो सकता है कि ये ट्रैक कट करने की वजह से ये प्रॉब्लम आया हो, जहाँ भी ट्रैक कट हुआ होगा उसके वजह से प्रॉब्लम ये आया हो। तो मैं इसको अभी बॉन्डिंग पे ले जाऊँगा और इसका सारा ये स्केलर को चेंज करूँगा और स्केलर चेंज करने के बाद आगे की फॉल्ट देखूँगा दोस्तों, ठीक है। हो सकता है कि कॉफ ख़राब हो, लेकिन हमारी तरफ से कॉफ तो ख़राब नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि एस सेटिंग यहाँ तक बन रही है और यहाँ से नीचे पिक्चर बिल्कुल ओके आ रही है। यहाँ तक देखते हो एस सेटिंग बन रही है
और यहाँ से नीचे बिल्कुल पिक्चर ओके आ रही है, छोटा सा पिक्चर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सैमसंग के टीवी में। तो इसको हम करने वाले हैं बॉन्डिंग पे ले जाके स्केलर चेंज, और उसके बाद हम इसको ओके करेंगे। अगर ओके हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो डिस्प्ले इसमें एक्सचेंज होगा दोस्तों। इस फॉल्ट को पहले ही ट्रैक कट कर दिया गया है, अगर ट्रैक नहीं कट किया होता तो मैं इसको रिपेयर करता। इसमें पहले नंबर की इसमें OCAU का लगा होगा, पहले इसमें सैमसंग का लगाया हुआ है, एक कन्वर्टर आप दोस्तों यहाँ से यूज किया गया है, इसके बाद ये टीवी रिपेयर किया गया है। तो दोस्तों यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा दोस्तों।